So hello everyone and a very good morning to all of you. Welcome back once again to the session of PIB 247. In today's session guys, as usually I will bring to you five important questions from the PIB news which are relevant for the ESI section of RBI Grade B and NABARD. So let's begin with the session. But before we begin, if you are coming here for the first time, do subscribe to the channel and press this bell icon, and you can join this Telegram group. And the PDF of this session will be uploaded on this group, and its link you will find in the description. So let's talk about the very first question, which is once again about the Atal Innovation Mission, jo ki aapka kabhi peecha nahi chhodne wala hai. Niti Aayog's Atal Innovation Mission has launched Student Entrepreneurship Program 3.0 for the young innovators of Atal Tinkering Labs in collaboration with software company. Kaun si software company ke saath Niti Aayog ke Atal Innovation Mission ne एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसका नाम है स्टूडेंट एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम 3.0। सो रिमेंबर गाइस, दिस सॉफ्टवेयर कंपनी इज डसॉल्ट सिस्टम्स, एंड ऑफ कोर्स इट इज अ फ्रेंच कंपनी। आपने डसॉल्ट का नाम सुना होगा, डसॉल्ट एविएशन ने रफाइल बनाए हैं। सो उसी की एक दूसरी कंपनी है डसॉल्ट सिस्टम्स, जो की एक सॉफ्टवेयर कंपनी है। एंड विद दिस कंपनी द नीति आयोग हैज कोलैबोरेटेड अंडर इट्स अटल इनोवेशन मिशन फॉर the Student Entrepreneurship Program 3.0. And this program, Student Entrepreneurship, as the name suggests, is for promoting innovation and entrepreneurship among the students. And these students belong to the Atal Tinkering Labs. All right. Now, talking more about this, so what will be the theme? So remember, the promotion of innovation and entrepreneurship under this program will be in the area of 3D. Okay? And that is why the theme of this program is Made in 3D, Seed the Future Entrepreneurs Program. Made in 3D, Seed the Future Entrepreneurship Program is the theme of this particular program. Okay. And remember, there will be a team of six students and a teacher. And this team will get a seed funding for developing their own startup, for creating their own startup and prototype their development. जो भी उनका product है, जो भी उनका startup है, उसको बनाने के लिए, उसको क्रिएट करने के लिए वन टीम ऑफ सिक्स स्टूडेंट्स एंड अ टीचर विल गेट सीड फंडिंग अंडर दिस प्रोजेक्ट, एंड ऑल्सो दे विल गेट अ चांस टू मीट द फ्रेंच इनोवेटर्स। सो दिस इज अबाउट दिस न्यूज, एंड नाउ लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन। सो हियर यू हैव टू टेल द कोलैबोरेटिंग पार्टनर विच इज द ऑप्शन सी, द सॉल्ट सिस्टम इज ऑप्शन सी गाइज इज द करेक्ट आंसर। नाउ मूविंग अहेड टू क्वेश्चन नंबर टू, which says in which field Tapas, which is an online e-study program, offers various courses. Tapas naam ka ek online e-study program hai. To hame ye batana hai ki ye kaun se field mein ye courses launch courses hain, matlab kaun se field ke liye courses deta hai. So let's talk about this. Remember, the Ministry of Social Justice and Empowerment, which is headed by Dr. Virendra Kumar, has launched this online e-study program jiska naam hai Tapas. Now Tapas stands for Training for Augmenting Productivity and Services. Training for Augmenting Productivity and Services is the full form of Tapas, and remember, this course is in the field of social defense. The course is in the field of social defense for the capacity building of stakeholders. जिसको भी ये course लेना है, सबके लिए free है, कोई भी इस portal पे जाके इस course को access कर सकता है, ठीक है? And remember, it has been developed by the National Institute of Social Defense, which works under the Ministry of Social Justice and Empowerment. And there are five courses which are included in this. Five courses are: number one, drug substance abuse prevention के लिए है. Number two, elderly care. Number three, care and management of dementia. Number four, transgender issues. And number five is itself the social defense issues. Okay, so ये पांच courses हैं अलग-अलग. और इसका जो पूरा genre है वो क्या है? Social defense. And Tapas, remember, it is a standard MOOC platform, which is massive open online course platform, and यहाँ पे कोई भी जाके course access कर सकता है और वहाँ से knowledge gain कर सकता है in the field of social defense. All right. So this was about this news, and hence guys, the correct answer is what? Option B, social defense. Social defense इसका सही जवाब है, I hope. और ये बहुत easy सा question था, इस तरीके के easy question exam में आ सकते हैं, और NABARD में तो specially जो phase one होता है उसमें ESI में बहुत easy questions आते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन के लिए तैयार रहना। क्वेश्चन नंबर थ्री, विच मिनिस्ट्री हैज लॉन्च्ड सेकंड फेज ऑफ एरोमा मिशन इन द मंथ ऑफ फरवरी 2021। फरवरी 2021 में इसका सेकंड फेज लॉन्च हुआ था, और अभी इसके कुछ जो आउटकम्स हैं वो बताए हैं, दैट इज व्हाई इट इज इन न्यूज।
इसका जो सेकंड फेज था वो 2 फरवरी 2021 में लॉन्च हुआ था. द क्वेश्चन इज व्हिच मिनिस्ट्री हैड लॉन्च्ड दिस सेकंड फेज इन फरवरी 2021. सो रिमेंबर गाइस, दिस मिशन इज बीइंग इंप्लीमेंटेड बाय CSIR, काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च, CSIR. एंड CSIR वर्क्स अंडर मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी. सो देयरफॉर द इंप्लीमेंटिंग मिनिस्ट्री, द नोडल मिनिस्ट्री विल बी द मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ऑप्शन बी. ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन. और थोड़ी सी बात इसके बारे में कर लेते हैं. सो द एम गाइज ऑफ दिस अरोमा मिशन इज द डेवलपमेंट ऑफ सुपीरियर अरोमा क्रॉप वेराइटीज एंड एग्रो टेक्नोलॉजीज एंड असेसमेंट ऑफ दीज टेक्नोलॉजीज की वो कितने ज्यादा कारगर हैं क्रॉप्स को उगाने में. ठीक है, क्रॉप्स की जो प्रोडक्टिविटी है, जो उसकी प्रोडक्शन है, उसको बढ़ाने में जो एग्रो टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल होगा अंडर दिस मिशन, वो कितनी ज्यादा सफिशियंट है, कितनी ज्यादा एफिशियंट है. ऑलराइट, इसका जो इसमें जो क्रॉप्स इंक्लूडेड हैं वो बहुत सारे क्रॉप्स हैं, लाइक मिंट है, ठीक है, मिंट है, पचौली है, रोजमेरी है, लेवेंडर है, लेमन ग्रास है, बहुत सारे क्रॉप्स हैं. एंड ऑफकोर्स यू नीड नॉट रिमेंबर द लिस्ट ऑफ दिस क्रॉप, ये सिर्फ एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए कि कौन कौन से क्रॉप्स इसके अंदर हैं. नाउ टॉकिंग अबाउट द फेज टू, सो CSIR IIIM जम्मू, इसने अनाउंस किया था अरोमा मिशन सेकेंड फेज, और इसमें इन्होंने बोला था कि दे विल कवर 9000 हेक्टेयर्स इन द नेक्स्ट 3 years इन जम्मू. ठीक है, 9000 हेक्टेयर में ये एरोमेटिक प्लांट्स की खेती करेंगे, 9000 हेक्टेयर में एरोमेटिक प्लांट्स की खेती करेंगे जम्मू में. किसने करा था? CSIR IIIM जम्मू. एंड द प्रोजेक्ट कवर्स 14 हाई वैल्यू एरोमेटिक क्रॉप्स एक्सटेंडेड ऑन 3-4-7 हेक्टेयर एरिया कवरिंग 17 स्टेट्स एंड बेनिफिटिंग मोर देन 3700 फार्मर्स. ओके, 3100 फार्मर्स. दिस पॉइंट रिमेंबर इज नॉट इंपॉर्टेंट, जस्ट रिमेंबर दिस एंड दिस. ठीक है, नाउ इसके आउटकम क्या है? आउटकम की बात हुई है अभी रिसेंटली. सो आफ्टर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ मिशन इन वेरियस इंपॉर्टेंट एरोमेटिक प्लांट्स एंड मेडिसिनल प्लांट्स आर बीइंग कल्टीवेटेड इन 6000 हेक्टेयर्स ऑफ द लैंड अक्रॉस द कंट्री. एंड ऑल्सो द मिशन हैज जनरेटेड 10-12 lakh मैन डेज ऑफ रूरल एम्प्लॉयमेंट एंड मोर देन 500 टन्स ऑफ इसेंशियल ऑयल्स. ऑलराइट, सो दिस इज द आउटकम ऑफ दिस मिशन. और इसका फेज टू लॉन्च हो गया है. एंड द क्वेश्चन वॉज रिगार्डिंग द मिनिस्ट्री. And therefore, the correct answer, guys, to this question is what? The Ministry of Science and Technology, which is currently headed by Dr. Jitendra Singh. His Lok Sabha constituency is Udhampur. And now let's talk about question number 4, Operation Blue Freedom. What is the purpose of Operation Blue Freedom? Operation Blue Freedom ka purpose kya hai? So remember, this guy is basically a world record expedition that has been launched by Minister of Social Justice and Empowerment. So the Union Minister for Social Justice and Empowerment has launched this world record expedition जिसका नाम है Operation Blue Freedom. Now कौन सा किस चीज के लिए world record है ये? So the government of India has permitted a team of people with disabilities. एक टीम है जिसमें केवल person with disabilities है, people with disabilities है. They will scale the Siachen Glacier. वो क्या करेंगे? Siachen Glacier पे चढ़ेंगे. ठीक है, तो ये पहली बार ऐसा होगा कि एक इतनी बड़ी टीम ऑफ पीपल विद डिसेबिलिटीज वो सियाचिन ग्लेशियर पे जाएंगे. एंड दैट इज व्हाई इट इज नोन एज वर्ल्ड रिकॉर्ड एक्सपीडिशन. ऑलराइट, द टीम इज बीइंग ट्रेन्ड बाय द टीम क्लॉ, व्हिच इज अ टीम ऑफ आर्म्ड फोर्सेस वेटरन्स. टीम क्लॉ एक नाम है, एक बेसिकली एक टीम क्लॉ है जिन्होंने उसको उनको ट्रेन किया है उस पूरी टीम को. एंड द सिलेक्टेड पीपल विद डिसेबिलिटीज विल गो टू द कुमार पोस्ट. एक सियाचिन ग्लेशियर में कुमार पोस्ट नाम का एक पोस्ट है, वहां तक वो लोग क्लाइम करके जाएंगे, वहां तक वो लोग स्केल अप करेंगे. ओके, सो दिस वाज अबाउट दिस न्यूज. एंड नाउ लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन. छोटी छोटी न्यूज यहाँ, ज्यादा बड़ी नहीं है. टू रीच द सियाचिन ग्लेशियर बाय द डिसेबल्ड पर्सन टीम. ठीक है, टू स्केल द सियाचिन ग्लेशियर बाय द डिसेबल्ड पर्सन टीम. सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन. Now moving ahead to question number 5, which is the last question for today. Consider the following with regard to the General Insurance Bill Nationalization Amendment Bill 2021. And remember, this bill seeks to amend the General Insurance Bill Nationalization Act of 1972. General Insurance Business Nationalization Act है 1972 का, उसमें ये amendment लेके आएगा. तो बात करते हैं क्या क्या अमेंडमेंट आई हैं, क्या क्या इंट्रोड्यूस की है गवर्नमेंट ने. तो उससे पहले ये जनरल इंश्योरेंस बिजनेस नेशनलाइजेशन एक्ट 1972 है,
उसकी थोड़ी सी बात कर लें तो रिमेंबर दिस वाज एनएक्टेड टू नेशनलाइज ऑल दी प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनीज प्राइवेट अंडर प्राइवेट कंपनीज विच आर अंडर विच विच वर देयर फॉर दी जनरल इंश्योरेंस ओके जो कि जनरल इंश्योरेंस बिजनेस में थी उन सभी को जो भी प्राइवेट थी उनको नेशनलाइज करने का काम किया था इस एक्ट ने एंड दिस वाज सेट अप दिस एक्ट सेट अप जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जीआईसी का नाम आपने सुना होगा एग्जाम भी होता है उसका तो वो इस एक्ट के अंडर ही सेटअप हुआ था एंड देर वर फोर सब्सिडरीज ऑफ जनरल इंश्योरेंस कंपनीज विच आर नेशनल इंश्योरेंस न्यू इंडिया इंश्योरेंस ओरिएंटल इंश्योरेंस एंड यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस ये चार इसकी सब्सिडरी कंपनीज थी बट दिस एक्ट वॉज अमेंडेड इन 2002 एंड सिंस देन ये जो चार सब्सिडरीज कंपनी थी देवर देन यू नो उनका जो ओनरशिप थी वो ट्रांसफर कर दी थी टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सो इट वॉज अमेंडेड इन 2002 टू ट्रांसफर द कंट्रोल ऑफ दीज फोर सब्सिडरी कंपनीज फ्रॉम जीआईसी टू द सेंट्रल गवर्नमेंट देयर बाय मेकिंग दम इंडिपेंडेंट कंपनीज और उसके बाद से जो जीआईसी है इज अंडरटेकिंग री इंश्योरेंस बिजनेस ओके सो ये थोड़ा सा एक्ट के बारे में अब जो नए प्रोविजन है उनकी बात कर लेते हैं तो गवर्नमेंट की जो शेयर होल्डिंग है उसमें एक्ट के हिसाब से क्या था कि जो गवर्नमेंट विल हैव द 51% शेयर इन द इंश्योरेंस कंपनी बट नाउ दिस बिल रिमूव्स दिस प्रोविजन एंड प्रोवाइड फॉर ग्रेटर प्राइवेट पार्टिसिपेशन इन द पब्लिक सेक्टर इंश्योरेंस कंपनीज ऑलराइट मूविंग अहेड टू द डेफिनेशन ऑफ जनरल इंश्योरेंस बिजनेस सो जो एक्ट था 1972 का वो ये कहता है दैट डिफाइंस जनरल इंश्योरेंस बिजनेस as fire marine or miscellaneous insurance business and it excludes the capital redemption and annuity from certain business from the definition capital redemption or annuity from certain business ko insurance ki definition se bahar kiya gaya tha under the act of 1972 but now after this amendment bill capital redemption and annuity from certain business are included into the definition of insurance all right now आगे बात करते हैं लाइबिलिटीज ऑफ डायरेक्टर्स की तो ये थोड़ी सी एक अच्छी बात है यहाँ पे डायरेक्टर ऑफ ए स्पेसिफाइड इंश्योरर हु इज नॉट अ होल टाइम डायरेक्टर अगर कोई होल टाइम डायरेक्टर नहीं है तो उसकी लाइबिलिटीज की यहाँ पे बात की गई है सो दैट पर्सन विल बी हेड लायबल ओनली द सर्टेन ओनली फॉर दोज एक्ट्स व्हिच हैव बीन कमिटेड केवल वो उन्हीं एक्ट्स के लिए लायबल होगा जो कि उसकी मर्जी से किए गए हैं यानी कि विद हिज नॉलेज एट्रिब्यूटेबल थ्रू बोर्ड प्रोसेसेस With his consent or connivance, or where he had not acted diligently. Okay, तो खामखा में किसी मासूम को नहीं फंसाया जाएगा अब अगर उसका वहां पे कोई consent होगा तभी उसके गरीबान पे हाथ डाली जाएगी अगला है powers of the central government. So the act, the 1972 act, empowered the central government to notify the terms and condition of services of employees of the specified insurers, the public sector insurance companies. But this bill provides that schemes, policies formulated by the central government will be implemented by the insurance companies, but the board of directors can make certain changes into the schemes and the policies of the central government with respect to the insurance. Okay. And the last important provision is that the bill will not apply to the specified insurers from the date on which the central government relinquishes control of the insurance. Aur yahan pe control ka matlab kya hai? पावर टू अपॉइंट अ मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर्स ऑफ अ स्पेसिफाइड इंश्योरर अब यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट की ये पावर नहीं रहेगी टू अपॉइंट द मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर्स एंड टू हैव पावर ओवर इट्स मैनेजमेंट और पॉलिसी डिसीजंस ओके तो बेसिकली ऑल इन ऑल द गवर्नमेंट हैज डायल्यूटेड इट्स पावर द गवर्नमेंट हैज डायल्यूटेड इट्स कंट्रोल ओवर द पब्लिक सेक्टर इंश्योरेंस कंपनीज ऑलराइट सो ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट प्रोविजंस थे एंड नाउ लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन अगर कोई प्राइवेटाइजेशन से रिलेटेड एसे वगैरह आ गया पेपर में सो दिस कैन बी अ गुड एग्जांपल ओके एंड हाउ दिस इज बेनिफिशियल ठीक है ये भी एक बहुत बड़ा एग्जांपल आप इसके इस्तेमाल कर सकते हो सो इट रिमूव्स द ओके वी हैव टू आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट ओके इट रिमूव्स द मैंडेटरी प्रोविजन ऑफ 50% ऑफ द इक्विटी कैपिटल इन अ स्पेसिफाइड इंश्योरर यस दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट इट एम्पावर्स द सेंट्रल गवर्नमेंट टू नोटिफाई द टर्म्स एंड कंडीशन ऑफ सर्विस ऑफ द एम्प्लॉइज ऑफ नो ठीक है क्योंकि पहले वाले एक्ट में था और यहां पे अब ये वाली चीज खत्म कर दी है इस बिल ने इट रेफर्स टू द डेफिनेशन ऑफ जनरल इंश्योरेंस बिजनेस प्रोवाइडेड बाय द इंश्योरेंस एक्ट 1938 नहीं तो उसमें भी चेंज किया है एंड इट सीक्स टू अमेंड द जनरल इंश्योरेंस बिजनेस नेशनलाइजेशन एक्ट 1972 यस तो ये बिल्कुल सही है 1 एंड 4 शुड बी द करेक्ट आंसर 1 एंड 4 तो ऑप्शन भी नहीं है यार
एक बार और पढ़ लेते हैं. इट रिमूव्स द मैंडेटरी प्रोविजन ऑफ 50%. यस दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. इट एम्पावर्स द सेंट्रल गवर्नमेंट टू नोटिफाई द टर्म्स एंड कंडीशन ऑफ सर्विस ऑफ द एम्प्लॉइज ऑफ द स्पेसिफाइड इंश्योरेंस. ये भी ठीक है. ठीक है. इट रेफर्स टू द डेफिनेशन ऑफ जनरल इंश्योरेंस बिजनेस प्रोवाइडेड बाय द इंश्योरेंस एक्ट 1938. या इट रेफर्स. ओके वी अब यहाँ पे यार वर्ड्स का थोड़ा सा खेल है. सो देखो इट रेफर्स टू द डेफिनेशन ऑफ जनरल इंश्योरेंस कंपनी बट दैट हैज ऑल्सो बीन चेंज ना. सो We can't say कि this statement is correct. So 1 and 4 should be the correct answer. 3 हटा दो यहाँ से. 1 and 4 सही होगा because जो third statement है उसमें ये बोला है कि it refers to the definition of जल insurance business provided by the Insurance Act 1938. But उस definition में changes किए हैं तो we can't say कि वो पूरा वहीं से copied है. Yes, it is a reference. तो ये थोड़ा framing गलत हो गई. But कोई बात नहीं, हम ये मान के चलते हैं third वाला गलत है. तो option A, 1 and 4 guys would be the correct answer. And that's it for the session today. I hope all the questions are clear. And if you have any doubts, you can ask me in the comment section. Thank you so much for watching. Milte hain Monday ke session mein. Goodbye, take care and God bless.